Hello students, in today's lecture number 10 on wave optics, we shall have discussion on Fraunhofer diffraction at a single slit. Dear students, in lecture 9, we already discussed the meaning of diffraction of light. We also discussed the dependence of diffraction of light. Diffraction is nothing but the bending of beam of light around the corners of an obstacle or an aperture. It depends on two parameters. Number one, size of an obstacle or an aperture. Number two, the wavelength of the wave which is coming from any source of light. We also discussed that the diffraction of sound is maximum, whereas the diffraction of light is negligible. In case of diffraction, there is the bending of beam of light from its original path. ये हमने बात की थी. देन वी डिस्कस्ड वेरियस एग्जाम्पल्स फॉर डिफ्रैक्शन ऑफ लाइट. देन वी डिस्कस द डिफरेंस बिटवीन इंटरफेरेंस एंड डिफ्रैक्शन. एंड ऑल्सो वी हैड ए डिस्कशन ऑन टू टाइप्स ऑफ डिफ्रैक्शन, फ्रेजनल डिफ्रैक्शन एंड फ्राउनहोफर डिफ्रैक्शन. फ्रेजनल डिफ्रैक्शन सेज दैट द डिस्टेंस इज बिटवीन सोर्स एंड स्लेट. Slit and screen are important, but in Fraunhofer diffraction there is the importance of angular inclination. You know that Fresnel did not use any kind of lens or mirror to focus the light on slit or on a screen, whereas Fraunhofer used two convex lenses in his experiment. So first we see the experimental arrangement which was arranged by Fraunhofer. हम बात करेंगे Fraunhofer diffraction at a single slit. Fraunhofer diffraction में Fraunhofer ने सबसे पहले एक सोर्स लिया, सोर्स मोनोक्रोमेटिक सोर्स ऑफ लाइट. S इज ए मोनोक्रोमेटिक सोर्स ऑफ लाइट. इन फ्रंट ऑफ दिस सोर्स यू सी दिस सोर्स इज नॉट एट ए वेरी a small distance, it is at a large distance. We have already discussed that the distance between source, slit and screen, if I consider that this is the screen, if I consider it like this, this is the slit AV, right? And after this slit, one screen is placed here, right? This is the screen. We have already discussed that the distance between source and slit in case of Fraunhofer diffraction is infinite, or we can say very large. And also the distance between slit and screen is infinite or very large. Fraunhofer used two convex lenses. One lens was placed here. This is also working as a collimator. This first convex lens is working as a collimator. Now you will ask, what is collimator? Don't worry, I will tell you. Collimator is nothing but the combination of convex lens and plane lens. Convex lens, देखिए जैसे मैं collimator के बारे में आपको बताऊं, collimator जो beam को collimate करता है, यहां पर जो ये collimate का मतलब होता है to make the light rays को parallel बनाना, ये किसका काम होता है? collimator का. collimator होता किसका बना होता है? एक convex lens होता है और एक plane lens होता है. इस तरीके से plane और convex lens का combination collimator कहलाता है. जब इस पर कोई हम light गिराएंगे, देखिए source से light चारों directions में जाएगी, इस तरीके से लाइट किसी भी डायरेक्शन में जाएगी, लेकिन जैसे ही ये लाइट रेज जो डिफरेंट डायरेक्शंस में जा रही हैं,
इस कॉलिमेटर से पास होंगी, तो आफ्टर पासिंग फ्रॉम दिस कॉलिमेटर दीज लाइट रे विल गो पैरेलल टू ईच अदर, ये एक दूसरे के पैरेलल जाएंगी। सो इट इज कॉलिमेटर, क्या है ये कॉलिमेटर, इस कॉलिमेटर ने क्या कर दिया, इन लाइट रेज को पैरेलल बना दिया। सो लाइट रेज को जो पैरेलल बनाता है उसे हम कॉलिमेटर कहते हैं, और ये कॉन्वेक्स और प्लेन लेंस का कॉम्बिनेशन होता है। ठीक है, ये दो लेंस का कॉम्बिनेशन होता है, प्लेन लेंस का कॉम्बिनेशन, कॉन्वेक्स लेंस होता है और प्लेन लेंस होता है, ये कॉलिमेटर होता है। तो यहां पर मैंने कॉलिमेटर को केवल कॉन्वेक्स लेंस के शेप में दिखाया है, लेकिन ध्यान रखिए ये क्या है, कॉलिमेटर है, कॉलिमेटर जो कि बेसिकली एक कॉन्वेक्स लेंस और प्लेन लेंस का कॉम्बिनेशन है। ठीक है, तो इस सोर्स से ये लाइट रे गई, यहां जाएगी, ऐसे भी जाएगी और इस तरीके से इधर भी जाएगी। सोर्स से लाइट रेज इस तरीके से अलग अलग डायरेक्शंस में जाएंगी। ठीक है, अब ये कॉलीमेटर है, कॉलीमेटर क्या करेगा, लाइट रेज को पैरेलल कर देगा, ये लाइट रेज को पैरेलल भेजेगा, ये लाइट रेज पैरेलल गई, ये लाइट रेज पैरेलल गई। ठीक है, और यहां पर ये स्लिट ए बी है, ये स्लिट ए बी है, लाइट रेज को ऐसे सीधे जाना था, सीधे जा सकती है, ये ऊपर भी जा सकती है, नीचे भी जा सकती है, क्योंकि यहां पर इनका डिफ्रैक्शन होगा, क्या होगा, डिफ्रैक्शन होगा। तो चलिए यहां पर हम बाद में आएंगे, पहले यहां समझते हैं, ये सोर्स है मोनोक्रोमेटिक सोर्स ऑफ लाइट, इससे लाइट रेज देखिए डिफरेंट डायरेक्शंस में जा रही थी, जैसे ही हमने कॉलीमेटर से इसको पास किया लाइट रेज को, तो ये एक दूसरे के पैरेलल हो गई। अब यहां पर जो वेव फ्रंट आपको मिलेगा, यहां जो वेव फ्रंट आपको मिलेगा, अब ये लाइट रेज पैरेलल है तो वेव फ्रंट डेफिनेटली कैसे मिलने वाला है, वेव फ्रंट आपको मिलने वाला है प्लेन, वेव फ्रंट कैसा मिलने वाला है, प्लेन वेव फ्रंट। सो दिस W1F1 इज इंसिडेंट, इंसिडेंट प्लेन वेव फ्रंट, कैसा है, इंसिडेंट प्लेन वेव फ्रंट, ये इंसिडेंट प्लेन वेव फ्रंट कहलाएगा। लाइट रेज पैरेलल है इसलिए वेव फ्रंट प्लेन होगा, रेज के परपेंडिकुलर होता है वेव फ्रंट, ये भी आप जानते हैं। ठीक है, और अब यहां पर क्या होगा, डिफ्रैक्शन होगा, डिफ्रैक्शन से लाइट रेज सीधे जा सकती है स्क्रीन पर, ऊपर की तरफ जा सकती है, नीचे की तरफ जा सकती है। मैं दो केस लेकर के चलूंगा, मान लेता हूं कि लाइट रेज ऐसे सीधे जा रही है, अब इनको स्क्रीन के एक पॉइंट पर फोकस करना है, तो मुझे यहां क्या करना पड़ेगा, एक और कॉन्वेक्स लेंस रखना होगा। ये एक और कॉन्वेक्स लेंस यहां पर उन्होंने रखा, किसने रखा, फ्रानाफर ने, किसके लिए रखा, जिससे कि लाइट रेज इस स्क्रीन के एक पॉइंट पर फोकस हो जाए। जस्ट ए मिनट, तो यहां पर ये कॉन्वेक्स लेंस रखा और इस कॉन्वेक्स लेंस ने क्या किया, लाइट रेज को यहां पर फोकस कर दिया, कन्वर्ज कर दिया मतलब। तो लाइट रेज को कन्वर्ज करने के लिए हमें एक दूसरे कॉन्वेक्स लेंस की जरूरत पड़ी, ये लेंस L1 मान लीजिए, ये L2 मान लेते हैं। तो यहां पर क्या बनेगा, आपको फ्रिंज पैटर्न मिलेगा, डिफ्रैक्शन पैटर्न यहां पर मिलेगा, और यहां जो डिफ्रैक्शन पैटर्न मिलता है वो इस टाइप से मिलता है, इस टाइप से, इस टाइप से, इसको हम अलग से समझेंगे। इसमें जो भी डिफ्रैक्शन पैटर्न है, देखिए ये सेंट्रल मैक्सिमा है जिसकी इंटेंसिटी सबसे ज्यादा होती है, ब्राइट फ्रिंज है, ये डार्क फ्रिंज है, ये ब्राइट, ये डार्क, ये ब्राइट, जो यहाँ डार्क होते हैं, जो मिनिमाज होते हैं, ये कंप्लीटली डार्क नहीं होते, परफेक्टली डार्क नहीं होते, मेरा कहने का मतलब, यानी इनकी इंटेंसिटी जीरो नहीं होती है। ठीक है, ये सेंट्रल मैक्सिमा, और ये सेंट्रल मैक्सिमा के लेफ्ट और राइट में जो अपवर्ड डायरेक्शन में और डाउनवर्ड डायरेक्शन में जो मैक्सिमाज मिल रहे हैं, इनको हम सेकेंडरी मैक्सिमाज कहते हैं, ये फर्स्ट सेकेंडरी मैक्सिमा, ये सेकेंड सेकेंडरी मैक्सिमा, ऐसे ये फर्स्ट सेकेंडरी मैक्सिमा, ये सेकेंड सेकेंडरी मैक्सिमा। तो जो इंटेंसिटी या मैक्सिमाज की लगातार डिक्रीज होती जाती है, किसमें, डिफ्रैक्शन पैटर्न में, इसको हम अलग से डिस्कस करेंगे। तो देखिए लाइट रेज यहां पर डिफ्रैक्ट हुई, डिफ्रैक्ट होने मैंने अभी सी, भाई आप कहेंगे सर डिफ्रैक्शन से तो लाइट रेज बेंड हो जाती है, तो अभी तो मैंने क्या किया है, केवल इस डायरेक्शन को अज्यूम किया है कि लाइट रेज सीधे भी तो जाएंगी। आपको कल मैंने बताया था अपर्चर से लाइट जो है इतने रीजन में पहुंचती है, इसके ऊपर साइड होती है, इसके नीचे साइड होती है, तो इतने पोर्शन में तो डिफ्रैक्शन पैटर्न मिलेगा आपको। ठीक है, इतने पोर्शन में मिलेगा, तो ये एक पर्टिकुलर डायरेक्शन हमने लिया,
ठीक है, अब मैं यहाँ पर क्या करता हूँ, मैं मान लेता हूँ कि यहाँ से, मान लीजिए ये भी तो सिचुएशन हो सकती है कि लाइट रेज अपनी ओरिजिनल डायरेक्शन से कितना एंगल बनाते हुए, मान लीजिए लाइट रेज थीटा एंगल बनाते हुए डिफ्रैक्ट होती है, लाइट रेज अपने ओरिजिनल डायरेक्शन से थीटा एंगल बनाते हुए क्या हो जाती है, डिफ्रैक्ट हो जाती है। तो जितना एंगल ये बनाएगा अपनी ओरिजिनल डायरेक्शन से, सेम एंगल ये होगा, सेम एंगल ये होगा, और ये इस तरीके से कहाँ जाके कन्वर्ज होंगी, ये स्क्रीन के यहाँ किसी पॉइंट पर जाकर के कन्वर्ज होंगी इस तरीके से, और जहां ये कन्वर्ज हो रही है वहां जाकर के क्या मिलेगा आपको, डिफ्रैक्शन पैटर्न मिलेगा, यहाँ डिफ्रैक्शन पैटर्न मिल जाएगा। ये पॉइंट पी मान लेता हूँ, और इस पॉइंट पी पर मुझे इंटेंसिटी फाइंड आउट करनी है। अब देखिए ये इंसिडेंट वेव फ्रंट है, तो डिफ्रैक्टेड वेव फ्रंट, देखिए ये वाला डिफ्रैक्टेड वेव फ्रंट हो जाएगा, ये वाला जो डॉटेड लाइन है उनके लिए बना रहा हूँ ये वेव फ्रंट, ये जो डॉटेड लाइन है डिफ्रैक्टेड बीम, इसके लिए जो वेव फ्रंट मिला डब्ल्यू टू एफ टू, और ये डब्ल्यू टू एफ टू क्या कहलाएगा, डिफ्रैक्टेड डिफ्रैक्टेड वेव फ्रंट, डब्ल्यू टू एफ टू क्या कहलाएगा, डिफ्रैक्टेड वेव फ्रंट कहलाएगा। ठीक है, क्लियर है यहां तक? तो ये अरेंजमेंट हो गया। इसमें सबसे पहले हमें क्या निकालना है, हमारा पहला जो उद्देश्य है, ये फ्राउनहोफर डिफ्रेक्शन हो रहा है, देखिए यहां पर डिफ्रेक्शन के कारण लाइट को मैंने पहले सीधे भेजा, यहां गया लाइट रेज डिफ्रैक्ट होकर के नीचे की तरफ गई, ऊपर भी जा सकती है इसी तरीके से, आप ऊपर कंसीडर कर सकते हो। ये जो डिफ्रैक्शन पैटर्न मैंने बनाया है वो इस वाले कन्वर्जेंस के लिए बनाया है, इस पॉइंट के लिए बनाया है, इस पॉइंट के लिए डिफ्रैक्शन, यहाँ पर मैक्सिमा सेंट्रल मैक्सिमा इस जगह बनेगा, ठीक है, ऊपर है तो ऊपर चला जाएगा। चलिए आगे बात करते हैं, अभी हम इस पॉइंट पी पर इंटेंसिटी फाइंड आउट करना चाहते हैं कि जो लाइट यहाँ सोर्स से डिफ्रैक्ट होकर के स्लिट एवी से यहाँ पर जो लाइट पहुंच रही है इसकी इंटेंसिटी क्या होगी, नंबर एक तो ये पता करना चाहते हैं, नंबर टू यहाँ पर डिफ्रैक्शन पैटर्न कैसा होगा, नंबर थ्री हम ये पता करना चाहते हैं कि जो मैक्सिमा और मिनिमा बनेंगे उनकी इंटेंसिटीज क्या होंगी और उनके लिए कंडीशंस क्या होंगी। ठीक है, ये सारी बातें हम यहाँ करना चाहते हैं, और साथ में ही यहाँ जो मैक्सिमा बनेगा उसे, जिसे हम सेंट्रल मैक्सिमा कहते हैं, जैसे कि इस केस में ये सेंट्रल मैक्सिमा है, इसकी विड्थ कितनी होगी ये हम पता करना चाहते हैं। तो ये सारे काम हम यहाँ से करेंगे मैथमेटिकली। तो फिजिक्स आपको क्लियर हो गया होगा, ये सोर्स है, यहाँ से लाइट्स डिफरेंट डायरेक्शंस में जा रही थी, कॉलीमेटर ने लाइट रेज को कॉलीमेट किया, पैरेलल बनाया, स्लिट एवी के ऊपर गई, एवी से डिफ्रैक्ट होकर के नीचे की तरफ गई, सीधे भी जा सकती है ऊपर भी जा सकती है, हमने नीचे वाली डायरेक्शन कंसिडर की, तो ये डिफ्रैक्टेड वेव फ्रंट, ये इंसिडेंट वेव फ्रंट, और ये स्लिट एवी, और एवी की जो विड्थ है, स्लिट एवी की जो विड्थ है इसको मैं स्मॉल ई मान लेता हूँ, फॉर एग्जांपल कंसीडर कर सकते हैं, एवी इज इक्वल टू स्मॉल ई, इस तरीके से आप कंसीडर कर लीजिए। चलिए अब हम बात करेंगे, देखिए हमें यहाँ पर इंटेंसिटी चाहिए, पी पर इंटेंसिटी चाहिए आई, और इंटेंसिटी के लिए मुझे क्या चाहिएगा, मुझे के इंटू ए स्क्वायर, भाई एम्पलीट्यूड, एम्पलीट्यूड को चलो मैं आर से रिप्रेजेंट कर देता हूँ, इंटेंसिटी इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू एम्पलीट्यूड स्क्वायर, ये होता है ना, इंटेंसिटी इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू एम्पलीट्यूड स्क्वायर, इंटेंसिटी इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू स्क्वायर ऑफ एम्पलीट्यूड, और जब इस डायरेक्टली प्रोपोर्शनल के साइन को हटाएंगे तो इक्वल और एक कॉन्स्टेंट आ जाएगा, इस तरीके से इसको लिखा जा सकता है। अब यहां पर मुझे एम्पलीट्यूड चाहिए, अब एम्पलीट्यूड जब देखिए यहां इंटेंसिटी चाहिए इसलिए एम्पलीट्यूड निकालना होगा, और रिजल्टेंट एम्पलीट्यूड निकालने के लिए मुझे यहाँ पर फेज डिफरेंस पता होना चाहिए कि फेज डिफरेंस कितना होगा, और फेज डिफरेंस निकालने के लिए ए और बी से जो लाइट डिफ्रैक्ट हो रही है, रेज डिफ्रैक्ट हो रही है ए और बी से, यहां से डिफ्रैक्ट होने वाली लाइट रेज के बीच में कितना फेज डिफरेंस है, कि फेज डिफरेंस पता करने के लिए हमें ए और बी से डिफ्रैक्ट होने वाली लाइट रेज के बीच पाथ डिफरेंस पता करना पड़ेगा, और पाथ डिफरेंस पता करने के लिए मैं क्या करता हूँ, मैं इस पॉइंट बी से, पॉइंट बी से ध्यान दीजिए, पॉइंट बी से यहां पर एक परपेंडिकुलर ड्रॉ करता हूँ, ये मैंने एक परपेंडिकुलर ड्रॉ किया है, इसको मैं नाम दे देता हूँ बी के, बी के इज परपेंडिकुलर, और ये डायरेक्शन हो गया स्लिट वाला, ये मैं जस्ट शो करने के लिए यहाँ पर लगा रहा हूँ ये डॉटेड लाइन, वैसे ये डॉटेड लाइन नहीं है, इमेजिन करने के लिए, इस एंगल को रिप्रेजेंट करने के लिए यहाँ पर मैंने ये लाइंस बनाई है, जिससे कि आपको एक ट्राइंगल यहाँ पर नजर आ जाए ए बी के, ठीक है, बी के एक परपेंडिकुलर हमने ड्रॉ किया है,
जिससे कि मैं ये पता कर पाऊं कि पॉइंट ए और बी से डिफ्रैक्ट होने वाली लाइट रेज के बीच पाथ डिफरेंस कितना है। अब देखिए, इस डिस्टेंस के बाद, इस परपेंडिकुलर के बाद ये जो डिस्टेंस होगी यहां से यहां तक, यहां से यहां तक, ये तो बराबर होंगी, है या नहीं भाई? ये जो मैंने पेंसिल रखी है, जो कि किसकी डायरेक्शन में रखी है, परपेंडिकुलर की डायरेक्शन में रखी है, इस परपेंडिकुलर के बाद में ये जो डिस्टेंस है, जहां ये मेरी फिंगर रखी हुई है, यहां से यहां तक की डिस्टेंस और यहां से यहां तक की जो डिस्टेंस होगी, ये इक्वल होंगी, यानी इसमें और इसमें कोई पाथ डिफरेंस नहीं होगा। जो डिस्टेंस ऊपर वाली ने कवर की है, वही नीचे वाली ने कवर की है। लेकिन देखिए, नीचे वाली वेव तो बी से स्टार्ट हो रही है और ऊपर वाली वेव यहां तक आ गई है, उसके बाद में ये डिस्टेंस मेजर की है, यानी ऊपर वाली वेव ने जो एक्स्ट्रा डिस्टेंस कवर किया है वो कितना है, ए के। तो इसका मतलब ए और बी से जो लाइट डिफ्रैक्ट हो रही है, उनके बीच में पाथ डिफरेंस कितना हो गया, ए के हुआ या नहीं बेटे? ये बी के मैंने एक परपेंडिकुलर ड्रॉ किया, ठीक है, बी के मैंने एक परपेंडिकुलर ड्रॉ किया। इस परपेंडिकुलर के बाद में ये जो डिस्टेंस होगी, देखिए ये जो डिस्टेंस होगी ये बराबर होगी। तो अब बी बी तो बी से ही स्टार्ट जा रही है, ये वाली जो वेव है वो तो बी से ही जा रही है, लेकिन ऊपर वाली वेव तो ए से जा रही थी, यहां से यहां तक की डिस्टेंस तो बराबर होगी। तो यहां से पॉइंट ए से पेंसिल तक का डिस्टेंस जो है, एक्स्ट्रा डिस्टेंस कवर किया किसने, वेव ने। तो ये जो ए के डिस्टेंस है, जो कि एक्स्ट्रा डिस्टेंस है, इसे हम क्या कहेंगे, पाथ डिफरेंस कहेंगे, किसके बीच, पॉइंट ए और बी से डिफ्रैक्ट होने वाली लाइट रेज के बीच, ठीक है। तो यही हम लिख लेते हैं, सिंस द पाथ डिफरेंस सिंस द पाथ डिफरेंस बिटवीन द रेज डिफ्रैक्टेड फ्रॉम पॉइंट ए एंड बी विल बी, ए बी जो स्लिट है वहां से ए और बी से डिफ्रैक्ट होने वाली लाइट रेज के बीच में जो पार्ट डिफरेंस होगा डेल्टा, ये किसके बराबर होगा, ए के बराबर होगा, किसके बराबर होगा, ए के। अब बात आती है कि ए के की वैल्यू क्या होगी, व्हाट शुड बी ए के, ए के की वैल्यू क्या होगी। ए के की वैल्यू निकालने के लिए मैं ट्राइंगल यूज करूंगा ए बी के, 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 इस ट्राइंगल का यूज करूंगा, और इस ट्राइंगल में ए के अपॉन ए बी इज इक्वल टू साइन थीटा लिखा जा सकता है, ए के अपॉन ए बी, ए के हो गया परपेंडिकुलर, ए बी हो गया हाइपेटेन्यूज, इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, साइन थीटा होगा या नहीं होगा। तो ए के को लिखा जा सकता है ए बी साइन थीटा, कैसे, यूजिंग ट्राइंगल ए बी के, ए बी के में जो साइन थीटा है वो किसके बराबर है, ए के परपेंडिकुलर अपॉन हाइपेटेन्यूज ए बी, ठीक है, ये हमने लिख दिया यहां पर। तो पाथ डिफरेंस कितना आ गया, ए बी साइन थीटा, और यहां पर देखें तो ए बी का वैल्यू क्या है, माना है हमने ई, तो ई साइन थीटा, ये पाथ डिफरेंस आ गया पॉइंट ए और बी से डिफ्रैक्ट होने वाली लाइट रेज के बीच, वेव्स के बीच, ठीक है। अब जब पाथ डिफरेंस आ गया तो फेज डिफरेंस आ जाएगा, देयरफॉर फेज डिफरेंस बिटवीन द वेव्स डिफ्रैक्टेड, बिटवीन द वेव्स डिफ्रैक्टेड फ्रॉम पॉइंट ए एंड बी, कितना फेज डिफरेंस होगा, डेल इज इक्वल टू, आप फॉर्मूला जानते हैं, 2 पाई अपॉन लेमडा इंटू पाथ डिफरेंस, ये फॉर्मूला आप जानते हैं, मैंने आपको ऑलरेडी बताया हुआ है, रफ में यदि मैं बताना चाहूं आपको, तो डेल अपॉन 2 पाई इज इक्वल टू डेल्टा अपॉन लेमडा इज इक्वल टू डेल्टा टी अपॉन कैपिटल टी। तो पहले दो का यूज करके फेज डिफरेंस आ जाएगा, और पाथ डिफरेंस की वैल्यू हमारे पास ऑलरेडी है, तो डेल इज इक्वल टू 2 पाई अपॉन लेमडा, और पाथ डिफरेंस है ई साइन थीटा, ठीक है। तो डेल की वैल्यू आ गई आपकी, ये इक्वेशन नंबर 2 मान लेता हूं इसे, और यहां से मैं वैल्यू निकाल लेता हूं,
थोड़ा आगे कैलकुलेशंस को इजी बनाने के लिए मैं डेल अपॉन टू निकाल लेता हूँ, और डेल अपॉन टू यहाँ पर हो जाएगा पाई अपॉन लेमडा ई साइन थीटा, और इस डेल अपॉन टू को मैं क्या मान सकता हूँ, एल्फा। मान लिया एल्फा, क्या मान लिया मैंने, डेल अपॉन टू को, लेट लेट डेल अपॉन टू को क्या मान लिया, एल्फा। तो एल्फा मान लिया तो ये इक्वेशन नंबर 3 हो गई, एल्फा इज इक्वल टू पाई अपॉन लैम्डा ई साइन थीटा। ठीक है, ये एल्फा की वैल्यू आ गई। तो हमने ए और बी से डिफ्रैक्ट होने वाली वेव्स के बीच पाथ डिफरेंस कैलकुलेट कर लिया, फेज डिफरेंस पता कर लिया, और ये हमने एक पैरामीटर कंसीडर किया है एल्फा, इसकी वैल्यू हमने निकाल ली, क्योंकि आगे डेल अपॉन टू आएगा उसकी जगह हम सीधे एल्फा लिख देंगे, तो ये कैलकुलेशंस को इजी बनाने के लिए डेल अपॉन टू को हमने एल्फा मान लिया है, तो वो कोई इश्यू नहीं है। देखिए, अब देखिए, यदि ये वेव्स सीधे जाती हैं तो ये थीटा की वैल्यू क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। सीधे जाती है इस इन वाली सॉलिड जो रेज मैंने ड्रॉ की है इनके लिए थीटा जीरो होगा, और जब थीटा जीरो होगा तो पाथ डिफरेंस होगा ही नहीं, जितना ये डिस्टेंस होगी उतना ये डिस्टेंस होगी, पाथ डिफरेंस जीरो होगा तो फेज डिफरेंस जीरो होगा, तो यहां पर क्या बनेगा, मैक्सिमा। तो बन रहा है ना मैक्सिमा। वैसे ही जब ये थीटा एंगल से डिफ्रैक्ट हुई तो थीटा की वैल्यू चेंज करके, थीटा की वैल्यू पर डिपेंड करेगा कौन, पाथ डिफरेंस, और थीटा पर ही डिपेंड करेगा कौन, फेज डिफरेंस। ठीक है, तो यदि आपको थीटा पता है तो पाथ डिफरेंस निकाला जा सकता है, फेज डिफरेंस निकाला जा सकता है, एल्फा भी निकाला जा सकता है। अब देखिए हमारा उद्देश्य क्या है, हमारा उद्देश्य है कि स्क्रीन के पॉइंट पी पर इंटेंसिटी फाइंड आउट करना, और इसके लिए पहले हमें रिजल्टेंट एम्पलीट्यूड चाहिए, आर की वैल्यू चाहिए। तो रिजल्टेंट एम्पलीट्यूड पता करने के लिए मैं सबसे पहले अब क्या करूंगा, स्लिट ए बी को, नाउ टू कैलकुलेट रिजल्टेंट एम्पलीट्यूड एट पॉइंट पी, वी डिवाइड द विड्थ ऑफ स्लिट ए बी इनटू स्मॉल पी पार्ट्स इक्वली, पी पार्ट्स में डिवाइड कर देते हैं, स्मॉल पी पार्ट्स में मैं डिवाइड कर रहा हूं, कितने हिस्से कर रहा हूं, स्मॉल पी हिस्से कर रहा हूं, किसके, स्लिट ए बी की विड्थ के, ए बी के स्मॉल पी पार्ट्स करते हैं, और इस तरीके से करना है कि प्रत्येक पार्ट एक जैसा हो। ठीक है, ठीक है, ईच पार्ट हैज सेम एम्पलीट्यूड, ईच पार्ट हैज सेम एम्पलीट्यूड स्मॉल ए। ठीक है, ईच पार्ट हैज सेम एम्पलीट्यूड स्मॉल ए। अब देखिए डिवाइड करते हैं, ये है स्लिट ए बी, ये है स्लिट ए बी, इसके इक्वल पी पार्ट्स आगे मैं बताता हूं ड्रॉ करके, अगले पेज पर बताते हैं। देखिए ये है आपकी स्लिट ए बी, ये स्लिट ए बी है। ठीक है, ये पॉइंट ए, ये पॉइंट बी। मैं क्या कह रहा हूं कि स्लिट ए बी को इक्वल पी पार्ट्स में इस तरीके से डिवाइड कर देता हूं। स्लिट ए बी को डिवाइड किया एक जैसे, कितने हिस्से बना दिए, पी हिस्से बना दिए, 1 2 3, कितने पार्ट्स बना दिए, कितने पार्ट्स में डिवाइड कर दिया, इक्वल पी पार्ट्स में, और सभी पार्ट्स का एम्पलीट्यूड क्या है, सेम है, ईच एंड एवरी पार्ट इज हैविंग सेम एम्पलीट्यूड स्मॉल ए, स्मॉल ए इज द एम्पलीट्यूड ऑफ ईच एंड एवरी पार्ट। ठीक है, सभी पार्ट्स का एम्पलीट्यूड सेम है, इस तरीके से हमने पूरी स्लिट को, ए बी को इक्वल पी पार्ट्स में डिवाइड कर दिया, कितने पार्ट्स में, इक्वल पी पार्ट्स में डिवाइड कर दिया। अब जो प्रत्येक पार्ट है बेटा, देखिए प्रत्येक जो पार्ट है ए बी का, ईच पार्ट ऑफ स्लिट ए बी
is itself a vector, एक वेक्टर होगा, क्या होगा, प्रत्येक पार्ट अपने आप में एक वेक्टर है, ठीक है, देयरफोर वी यूज पॉलीगॉन जिसे हम वेक्टर सम भी कह सकते हैं मेथड, ध्यान कीजिए वेक्टर एडिशन का हमने पॉलीगॉन मेथड पढ़ा हुआ है, ठीक है, 11th क्लास में उसी का यूज करेंगे, देयरफोर वी यूज पॉलीगॉन मेथड टू कैलकुलेट रिजल्टेंट एम्पलीट्यूड। देखिए क्या करता हूं मैं, प्रत्येक हिस्से को मान लीजिए ये पहला हिस्सा है, ये पहला हिस्सा है एक वेक्टर, दूसरा वेक्टर ये है, तीसरा वेक्टर ये है, चौथा वेक्टर ये है, ऐसे ही पीयथ ये फर्स्ट हो गया, ये सेकंड हो गया, थर्ड हो गया, ऐसे ही ये कौन सा है, ये पीयथ पार्ट है, सभी वेक्टर्स को हमने ज्वाइन कर दिया। तो ये जो वेक्टर होगा, आप इसके बारे में जानते होंगे अच्छे से, ये जो वेक्टर होगा ये वी से ए पर जो डायरेक्टेड है ये रिजल्टेंट वेक्टर कहलाएगा, क्या कहलाएगा, रिजल्टेंट वेक्टर कहलाएगा। इन सभी वेक्टर्स का जो एम्पलीट्यूड है ए ए ए ए ए ये होगा, ठीक है, और इन सभी का वेक्टर सम जो होगा वो रिजल्टेंट एम्पलीट्यूड होगा। अब मैं पहले ये देख लेता हूं कि पहला जो वेक्टर है ये इस तरफ डायरेक्टेड है और दूसरा वेक्टर इस तरफ, तो पहले और दूसरे वेक्टर के बीच में कितना फेज डिफरेंस है ये मैं पता कर लेता हूं। देखिए ए से बी तक ये देखिए, मैंने अभी आपको थोड़ी देर पहले बताया, दोबारा से देखिए, ये स्लेट ए बी है, ये स्लेट ए बी है, ठीक है, ये स्लेट ए बी है, ए और बी के बीच में कितना फेज डिफरेंस है, ए और बी के बीच में डेल फेज डिफरेंस है, और ए और बी को, ए से बी के बीच का जो पार्ट है, पोर्शन है, इसको हमने टू पी कितने पार्ट्स में डिवाइड किया है, पी पार्ट्स में, तो पहले और दूसरे पार्ट के बीच कितना फेज डिफरेंस हो जाएगा, डेल अपॉन टू पी हो जाएगा, डेल अपॉन पी होगा या नहीं होगा, ए और बी के बीच में फेज डिफरेंस, टोटल फेज डिफरेंस डेल है ए और बी के बीच में, और ए और बी को इक्वल पी पार्ट्स में डिवाइड किया, तो पहले और दूसरे हिस्से में जो फेज डिफरेंस होगा डेल अपॉन पी का होगा, यानी ये जो एंगल होगा वो क्या हो जाएगा, डेल अपॉन पी हो जाएगा, ये जो एंगल होगा, ये वाला जो एंगल होगा, ये वाला एंगल डेल अपॉन पी हो जाएगा। सिमिलरली इसका डायरेक्शन ये है, ठीक है, तो ये वाला जो एंगल होगा ये कितना होगा, तीसरे और दूसरे वेक्टर के बीच का फेज डिफरेंस कितना, डेल अपॉन टू पी हो जाएगा, कितना हो जाएगा, एक का डेल अपॉन पी होगा, इसी तरीके से आगे बढ़ता चला जाएगा, टू डेल अपॉन पी, इसमें तीसरे और चौथे में थ्री डेल अपॉन पी, ऐसे ही लास्ट वाले में, ये लास्ट सेकंड लास्ट है और ये लास्ट है, तो कितने का फेज डिफरेंस होगा, एन माइनस वन इंटू डेल अपॉन पी, इतने का फेज डिफरेंस होगा, सेकंड लास्ट और लास्ट वाले में इतने का फेज डिफरेंस होगा। बोलिए बात समझ में आई आपको, पहले और दूसरे के बीच डेल अपॉन पी, दूसरे और तीसरे के बीच टू डेल अपॉन पी है ये बेटा, टू डेल अपॉन पी नॉट टू डेल अपॉन पी, और ये कितना हो गया, एन माइनस वन अपॉन डेल अपॉन पी, तो आप दूसरे का निकालना चाहते हैं तो टू माइनस वन इंटू डेल अपॉन पी, देखिए डेल अपॉन पी आ गया, सेकेंड का पहले के साथ फेज डिफरेंस, थर्ड का दूसरे के साथ फेज डिफरेंस निकालते हैं तो थ्री रख दीजिए, थ्री माइनस वन इंटू डेल अपॉन पी, यानी टू डेल अपॉन पी आ जाएगा। इस तरीके से ये एन माइनस वन इंटू डेल अपॉन पी सेकेंड लास्ट और लास्ट वाले के बीच फेज डिफरेंस हुआ। अब देखिए ये जो आपको स्ट्रक्चर दिखाई दे रहा है, ये स्ट्रक्चर आपको कैसा नजर आ रहा है, ये जैसे ये तो हो गया आपका ए और ये बी रिजल्टेंट वेक्टर है, ठीक है, और ये सभी वेक्टर्स को मैं इस तरीके से मिला दूं तो एक सेमी सर्किल जैसा दिखाई दे रहा है, कैसा दिखाई दे रहा है, सेमी सर्किल जैसा दिखाई दे रहा है,
ठीक है। अब इसको पॉलीगॉन क्यों कहा गया, देखो इसमें बहुत सारी आर्म्स हैं तो ये पॉलीगॉन मेथड कहलाएगा, ठीक है। तो इसलिए हमने कहा कि हम पॉलीगॉन मेथड का यूज कर रहे हैं। और ये जो पॉलीगॉन है देखिए कैसा दिखाई दे रहा है, सेमी सर्किल जैसा। और ये सेमी सर्किल का यहाँ पर सेंटर होगा, ये क्या होगा, सेंटर होगा, सॉरी ये सेंटर नहीं होगा, ये होगा सेंटर यहाँ पर, इस सेमी सर्किल का सेंटर ये होगा सी। और सी से ए का जो डिस्टेंस है और सी से जो बी का डिस्टेंस है वो सेम होगा, ये क्या कहलाएगी, इस सेमी सर्किल की रेडियस कहलाएगी, सेमी सर्किल की क्या कहलाएगी, रेडियस। और ये टोटल एंगल हो जाएगा। यदि मैं बी पर एक टेंजेंट ड्रॉ करता हूँ और ए पर एक टेंजेंट ड्रॉ करता हूँ, तो आपकी मैथमेटिक्स की नॉलेज के अकॉर्डिंग ए और बी के बीच जो ए और बी पर हमने टेंजेंट ड्रॉ किए हैं, ये बी पर टेंजेंट ड्रॉ किया, ए पर टेंजेंट ये ड्रॉ किया, ए और बी के बीच का फेज डिफरेंस डेल है, तो इन टेंजेंट्स के बीच का भी फेज डिफरेंस कितना होगा, डेल होगा। तो जब इन टेंजेंट्स के बीच का एंगल डेल है तो डेफिनेटली ये टोटल एंगल भी डेल हो जाएगा। और जब मैं यहाँ से एक परपेंडिकुलर ड्रॉ करता हूँ दिस सी जी, तो ये सी जी क्या करेगा, इस टोटल एंगल को बाइसेक्ट करेगा दो बराबर एंगल में, ये डेल अपॉन टू हो जाएगा और ये नीचे वाला भी डेल अपॉन टू हो जाएगा। बोलिए यही होगा, एंगल को बाइसेक्ट कर दिया सी जी इस परपेंडिकुलर ने, दो बराबर एंगल में बांट दिया। ए और बी पर जो टेंजेंट ड्रॉ हुए उनके बीच एंगल डेल है, तो यहाँ भी एंगल डेल होगा क्योंकि ये ए पर जा रहा है, ये रेडियस ए से है और ये भी बी से है, तो ये टोटल एंगल भी डेल हो जाएगा। तो एंगल को बाइसेक्ट कर दिया। और यहाँ पर आप देख सकते हैं जो ए बी है ये आर के बराबर है ए बी, और इस ए बी को मैं लिख सकता हूँ ट्वाइस ए जी। बोलिए भाई, ए जी ट्वाइस ए जी बराबर लिख सकते हैं। और ए जी क्या है, व्हाट इज ए जी, अगर यहाँ पर आप किसी एक ट्राइंगल को ले लें, इस ट्राइंगल को ले लो ए सी जी, ट्राइंगल ए सी जी, इस ट्राइंगल का यदि आप यूज करेंगे तो साइन ऑफ डेल अपॉन टू इज इक्वल टू परपेंडिकुलर, परपेंडिकुलर कौन सा होगा इसमें, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपेटेन्यूज, यही तो होता है परपेंडिकुलर अपॉन हाइपेटेन्यूज, तो परपेंडिकुलर कौन सा हो गया, साइन डेल अपॉन टू की बात हो रही है, साइन डेल अपॉन टू में परपेंडिकुलर कौन सा हो गया, परपेंडिकुलर हो गया आपका ए जी, क्या हो गया ए जी, और ए सी हाइपेटेन्यूज हो गया, ए जी परपेंडिकुलर हो गया और ए सी हाइपेटेन्यूज हो गया, और ये बेस हुआ, ठीक है, ए जी अपॉन ए सी साइन डेल बाई टू। और यहां से ए जी की वैल्यू आप निकाल सकते हो ए सी साइन डेल अपॉन टू। बोलिए आ गया, यानी ए जी की ये वैल्यू यहां रख दीजिए ए सी साइन डेल अपॉन टू, ये एस, और ए सी किसके बराबर है, ए सी है रेडियस। बोलिए ए सी क्या है, रेडियस आर के बराबर है, तो आर साइन डेल अपॉन टू, ठीक है। ये क्या आ गया, आर का वैल्यू आया, कैपिटल आर रिजल्टेंट एम्पलीट्यूड, बट इट इज नॉट द फाइनल रिलेशन, इट इज नॉट द फाइनल रिलेशन। अभी ये रेडियस भी निकालना है। अब देखिए सिंस एंगल, एंगल क्या होता है, आर्क अपॉन रेडियस होता है, आर्क अपॉन रेडियस होता है, एंगल कितना ए और बी के बीच डेल, और रेडियस कितना आर सेमी सर्कल का, ठीक है, इसका रेडियस आर, एंगल टोटल कितना है डेल, और ये आर्क किसके बराबर होगा, ये आर्क कितने हिस्से किए थे आपने, पी पार्ट्स, और एक पार्ट का एम्पलीट्यूड कितना था ए, तो टोटल आर कितने के बराबर हो जाएगा, पी इंटू ए के बराबर हो जाएगा। तो यहां से आर की वैल्यू क्या आ गई, पी ए अपॉन डेल आ गई, पी ए अपॉन डेल, देयर फोर रिजल्टेंट एम्पलीट्यूड कैपिटल आर कितना हो जाएगा, टू स्मॉल आर की वैल्यू, रेडियस की वैल्यू रख दो तो ये आ जाएगा, ठीक है। अब इसमें टू को देखिए कैसे लिख सकते हैं, कैपिटल आर इज इक्वल टू पी ए अपॉन टू को नीचे ले जाएं, डेल अपॉन टू, और ये साइन डेल अपॉन टू ये हो जाएगा। अब डेल अपॉन टू क्या है, व्हाट इज डेल अपॉन टू, हमने ऑलरेडी अल्फा माना हुआ है, इसीलिए माना था कैलकुलेशन को इजी बनाने के लिए, डेल अपॉन टू को हमने अल्फा माना है, तो ये आ जाएगा, ये आ गया आपका रिजल्टेंट एम्पलीट्यूड, ये क्या आ गया, रिजल्टेंट रिजल्टेंट एम्पलीट्यूड आ गया। अब जब रिजल्टेंट एम्पलीट्यूड आ गया, रिजल्टेंट एम्पलीट्यूड आ गया तो रिजल्टेंट इंटेंसिटी क्या होगी, रिजल्टेंट इंटेंसिटी
therefore resultant intensity at point P of screen, screen के point P पर resultant intensity कितनी होगी वो भी निकाल लेते हैं. I is equal to K into R square, बताया था मैंने शुरू में डायग्राम में. R की वैल्यू रखो PA अपॉन अल्फा साइन अल्फा और इसका स्क्वायर, ये आ जाएगा K P स्क्वायर A स्क्वायर अपॉन अल्फा स्क्वायर साइन स्क्वायर अल्फा, ये I की वैल्यू आई. अब यहां पर देखिए इसको आप ऐसे भी तो लिख सकते हैं, I इज इक्वल टू I जीरो साइन अल्फा अपॉन अल्फा होल स्क्वायर. बोलिए अब आप कहेंगे I जीरो क्या है सर, व्हाट इज I जीरो, I जीरो इज K इंटू पी स्क्वायर ए स्क्वायर. ये मैक्सिमम इंटेंसिटी को ही तो रिप्रेजेंट कर रहा है, जो मैक्सिमम ये जो है एम्पलीट्यूड, ठीक है एम्पलीट्यूड मैक्सिमम एम्पलीट्यूड ऑफ इंटेंसिटी कहते हैं इसको, या मैक्सिमम इंटेंसिटी कहेंगे, क्या कहेंगे इसको, एम्पलीट्यूड ऑफ इंटेंसिटी, जिसको दूसरा क्या नाम देते हैं मैक्सिमम इंटेंसिटी, क्या कहते हैं इसको मैक्सिमम इंटेंसिटी. ये कुछ नया नहीं लिखा है मैंने, के इंटू ए स्क्वायर पी पार्ट की, पार्ट के लिए है, पी हिस्से किए थे आपने, एक का एम्पलीट्यूड ए था तो पी इंटू ए हो गया टोटल, स्क्वायर आ रहा था इसलिए पी स्क्वायर ए स्क्वायर, तो ये आई जीरो हो गया, इसकी जगह आई जीरो लिखा और एल्फा स्क्वायर को इसको नीचे ले गए तो साइन एल्फा अपॉन एल्फा होल स्क्वायर, तो ये आ गया आपका रिजल्टेंट इंटेंसिटी का रिलेशन. तो ये कई बार पूछा जाता है, डिराइव एन एक्सप्रेशन फॉर रिजल्टेंट इंटेंसिटी ड्यू टू फ्राउनहोफर डिफ्रेक्शन एट ए सिंगल स्लिट, आई इज इक्वल टू आई जीरो साइन एल्फा अपॉन एल्फा होल स्क्वायर, जहां एल्फा की वैल्यू आप जानते हैं एल्फा किसके बराबर है, डेल अपॉन टू के बराबर है, यानी इंटेंसिटी यहां डेल अपॉन टू लिखा जाएगा तो इंटेंसिटी फेज डिफरेंस पर डिपेंड कर रही है, तो फेज डिफरेंस बदलेगा तो इंटेंसिटी बदलेगी और फेज डिफरेंस पार्ट डिफरेंस पर डिपेंड करता है, ठीक है. तो इस तरीके से पार्ट डिफरेंस या फेज डिफरेंस बदलने से इंटेंसिटी बदलती है, ये हम यहां से जान सकते हैं. तो इस तरीके से हमने इंटेंसिटी का फॉर्मूला डिराइव कर लिया. अब हम बात करते हैं डिफ्रैक्शन पैटर्न की, जो डिफ्रैक्शन पैटर्न हमें मिलेगा स्क्रीन पर जो हमने बनाया हुआ है वो डिफ्रैक्शन पैटर्न कैसा होता है, डिफ्रैक्शन ड्यू टू फ्राउनहोफर डिफ्रैक्शन एट ए सिंगल स्लिट के कारण जो आपको डिफ्रैक्शन पैटर्न मिलता है उसकी बात कर लेते हैं. डिफ्रैक्शन पैटर्न, डिफ्रैक्शन पैटर्न जो मिलता है आपको, ये एक ग्राफ है, किस किस के बीच का ग्राफ है, इंटेंसिटी, इधर इंटेंसिटी ले लें और इधर ले लें आप क्या हॉरिजॉन्टल एक्सिस पर, यहां पर आप डेल फेज डिफरेंस ले लीजिए, क्या ले लीजिए फेज डिफरेंस ले लीजिए, ठीक है. तो यहां पर आपको सेंट्रल मैक्सिमा मिलेगा, ये देखिए इस तरीके से सेंट्रल मैक्सिमा मिलता है इस तरीके से, फिर ये आपको फर्स्ट सेकेंडरी मैक्सिमा, फिर मिनिमा, फिर सेकेंड सेकेंडरी मैक्सिमा, फिर मिनिमा और फिर आपको थर्ड सेकेंडरी मैक्सिमा इस तरीके से मिलते हैं, इस तरीके से, इस तरीके से, इस तरीके से आपको मैक्सिमाज मिलते हैं, ये डिफ्रैक्शन पैटर्न मिलता है. जितनी हाइट इधर राइट साइड के सेकेंडरी मैक्सिमा के लिए है उतनी लेफ्ट साइड के लिए है, इसकी है उतनी हाइट इसकी है, जिसकी जितनी हाइट इसकी है उतनी हाइट इसकी है. देखिए मैंने नीचे एकदम टच नहीं किया है, आप जानते हैं कि इंटेंसिटी जीरो नहीं होता डिफ्रैक्शन में, मिनिमा की इंटेंसिटी एकदम जीरो नहीं होती, नेग्लिजिबल होती है लेकिन जीरो नहीं होती, यानी परफेक्टली डार्क नहीं होता, ये मिनिमाज है, ठीक है ये मिनिमाज है और ये जो है ये मैक्सिमाज है, ये मैक्सिमाज है, ये सेंट्रल, अब इसको नाम दे देते हैं, इसकी जो इंटेंसिटी है मैक्सिमम आई जीरो होती है, इधर हमने इंटेंसिटी ली है वर्टिकल एक्सिस पर और इसे हम कहते हैं, इसे हम क्या कहते हैं, सेंट्रल और प्रिंसिपल मैक्सिमा, सेंट्रल और प्रिंसिपल मैक्सिमा कहते हैं इसे, ठीक है. इसकी इंटेंसिटी होती है आई जीरो अपॉन 22, कैसे आई आगे बात करेंगे. जितनी इंटेंसिटी इस फर्स्ट सेकेंडरी मैक्सिमा की होती है उतनी इंटेंसिटी लेफ्ट वाले फर्स्ट सेकेंडरी मैक्सिमा की होती है,
ठीक है, तो ये क्या है, ये जो है ये फर्स्ट सेकेंडरी मैक्सिमा है, ठीक है। ऐसे ही ये क्या है, ये भी फर्स्ट सेकेंडरी मैक्सिमा। फिर इसकी जो इंटेंसिटी है वो आई नॉट अपॉन 61 होती है, वैसे ही इसकी इंटेंसिटी भी आई नॉट अपॉन 61। चिंता मत कीजिए कैसे आई है, ये सब मैं बताऊंगा। ये है सेकेंड सेकेंडरी मैक्सिमा, ये भी क्या है राइट साइड का सेकेंड सेकेंडरी मैक्सिमा। नोमेनक्लेचर आपको थोड़ा याद रखना पड़ेगा। इसकी इंटेंसिटी होती है आई नॉट अपॉन 121, इसकी भी इंटेंसिटी होती है आई नॉट अपॉन 121, और इसे कहते हैं थर्ड सेकेंडरी मैक्सिमा। ये भी कहलाएगा थर्ड सेकेंडरी मैक्सिमा, ठीक है। और ये जो है, ये जो है ये वाला और ये वाला, इन दोनों को हम कहते हैं ये जो है प्रिंसिपल मिनिमा। क्या कहते हैं इसे, प्रिंसिपल मिनिमा, PAL वाला प्रिंसिपल है, ये ध्यान रखिएगा, मुख्य मिनिमा, ठीक है, मुख्य मिनिमा। ये डिफ्रैक्शन पैटर्न हमें मिलता है, फ्रॉनहोफर डिफ्रैक्शन एट ए सिंगल स्लिट। इसके बाद में ये जो मिनिमा मिल रहे हैं ये सेकेंडरी मिनिमाज हैं। ये पहला सेकेंडरी मिनिमा है, ये सेकेंड सेकेंडरी मिनिमा, ये पहला सेकेंडरी मिनिमा, सेकेंड सेकेंडरी मिनिमा, सभी की इंटेंसिटी अप्रोक्सीमेटली जीरो होती है, एग्जैक्टली जीरो नहीं होती। तो ये डिफ्रैक्शन पैटर्न हमें किस में मिलता है, फ्रॉनहोफर डिफ्रैक्शन एट ए सिंगल स्लिट में। ये नोमेनक्लेचर आपको पता होना चाहिए। सबसे ज्यादा इंटेंसिटी इस सेंट्रल और प्रिंसिपल मैक्सिमा की होती है, उसके बाद में इंटेंसिटी देखिए लगातार कम होती जा रही है, कंटिन्यूअसली द इंटेंसिटी इज डिक्रीजिंग। इन लेफ्ट साइड ऑल्सो द कंटिन्यूअसली इंटेंसिटी इज डिक्रीजिंग, एंड ऑल्सो द बेड ऑफ द मैक्सिमाज इज नॉट सेम। सभी जितनी भी फ्रिंजेज बनेंगी, ये फ्रिंज फ्रिंजेज भी कहते हैं इनको, ठीक है, ये फ्रिंजेज जो है ये सेम विड्थ की नहीं होती। किसमें, डिफ्रैक्शन में, जैसे कि इंटरफेरेंस में सेम विड्थ था, वैसे डिफ्रैक्शन में सेम विड्थ की इंटेंस ये फ्रिंजेस नहीं बनती। चलिए अब हम केस डिस्कस करेंगे। केस नंबर वन लेते हैं, केस वन लेते हैं फॉर सेंट्रल और प्रिंसिपल मैक्सिमा, ये केस डिस्कस करना है। सेंट्रल और प्रिंसिपल मैक्सिमा के लिए क्या कंडीशन होगी ये हम डिराइव करना चाहते हैं, ठीक है। सेंट्रल और प्रिंसिपल मैक्सिमा के लिए क्या कंडीशंस होंगी ये हम देखना चाहते हैं। तो सबसे पहले सेंट्रल और प्रिंसिपल मैक्सिमा मिलेगा कब, देखिए मैंने आपको बताया सेंट्रल और प्रिंसिपल मैक्सिमा, यदि आपको सेंट्रल पर मैक्सिमा चाहिए तो थीटा की वैल्यू जीरो होनी चाहिए। थीटा की वैल्यू क्या होनी चाहिए, जीरो होनी चाहिए। थीटा जीरो होने का मतलब पाथ डिफरेंस जीरो हो जाएगा, साइन जीरो जीरो, और पाथ डिफरेंस जीरो होगा तो फेज डिफरेंस जीरो हो जाएगा, ठीक है। और फेज डिफरेंस जीरो होने का मतलब अल्फा जीरो हो जाएगा, यानी अल्फा की वैल्यू जीरो होगी, ठीक है। सेंट्रल और प्रिंसिपल मैक्सिमा के लिए थीटा की वैल्यू, थीटा की वैल्यू क्या होनी चाहिए, थीटा की वैल्यू आपकी होनी चाहिए जीरो, ठीक है। थीटा की वैल्यू क्या होनी चाहिए, जीरो होनी चाहिए। और थीटा जब जीरो की तरफ अप्रोच करेगा तो पाथ डिफरेंस जीरो की तरफ अप्रोच करेगा, और पाथ डिफरेंस जीरो होगा तो फेज डिफरेंस जीरो होगा, और इसका मतलब अल्फा जीरो होगा, ठीक है। और आप जानते हो जो फॉर्मूला है, आई इज इक्वल टू आई जीरो साइन अल्फा अपॉन अल्फा होल स्क्वायर, ये फॉर्मूला है। अब इसमें डी एल हॉस्पिटल रूल, एक मैथमेटिक्स में होता है डी एल हॉस्पिटल रूल, उसको लगा दें, डी एल हॉस्पिटल रूल लगा दें यहाँ पर, तो लिमिट अप्लाई होंगी, लिमिट डी एल हॉस्पिटल रूल में लिमिट अल्फा टेंस टू जीरो साइन अल्फा अपॉन अल्फा इसका होल स्क्वायर। और डी एल हॉस्पिटल रूल ये कहता है कि लिमिट अल्फा टेंस टू जीरो साइन अल्फा अपॉन अल्फा इसका वैल्यू वन होता है, तो ये आई जीरो आ जाएगा। क्या आ जाएगा, आई जीरो, क्योंकि जो ब्रैकेट के अंदर है इसकी वैल्यू वन हो जाएगी डी एल हॉस्पिटल रूल के अकॉर्डिंग। तो सेंट्रल मैक्सिमा की जो इंटेंसिटी है वो कितनी आ गई, आई जीरो, यही थी। देखिए सेंट्रल मैक्सिमा की इंटेंसिटी आई जीरो, ठीक है। ये सेंट्रल मैक्सिमा की इंटेंसिटी के बारे में बात हो गई।
कि जब थीटा जीरो होगा तो पाथ डिफरेंस जीरो होगा, उससे फेज डिफरेंस जीरो हो जाएगा, अल्फा जीरो की तरफ अप्रोच करेगा। एग्जैक्टली जीरो नहीं है, जीरो की तरफ अप्रोच कर रहा है, ठीक है। तो उस केस में डीएल हॉस्पिटल रूल से इसका वैल्यू वन हो गया, तो आई का वैल्यू क्या आ गया, आई जीरो आ गया, ठीक है। चलिए अब देखिए केस टू की बात करता हूं मैं। केस टू फॉर प्रिंसिपल मिनिमा की बात कर लेता हूं। प्रिंसिपल मिनिमा ये है, प्रिंसिपल मिनिमा के लिए इंटेंसिटी जीरो होनी चाहिए लगभग, और इंटेंसिटी के जीरो होने के लिए इस फॉर्मूले में देखें कि इंटेंसिटी कब जीरो हो सकती है, जब साइन अल्फा जीरो हो, जब साइन अल्फा की वैल्यू जीरो हो, लेकिन अल्फा जीरो नहीं हो। अल्फा जीरो होते ही तो साइन अल्फा अपॉन अल्फा वन हो जाएगा, यदि अल्फा जीरो होता है तो साइन अल्फा अपॉन अल्फा वन हो जाएगा, इसलिए अल्फा जीरो नहीं होना चाहिए। साइन अल्फा जीरो हो तो इंटेंसिटी लगभग जीरो आएगी, ठीक है। तो प्रिंसिपल मिनिमा के लिए इंटेंसिटी क्या है, जीरो, और साइन ये इंटेंसिटी जीरो हो कब होगी कि जब साइन अल्फा जीरो हो बट अल्फा शुड नॉट बी जीरो, अल्फा जीरो नहीं होना चाहिए, साइन अल्फा जीरो होना चाहिए। अब इसी से हमारे को कंडीशन मिल जाएगी, जीरो को हम लिख सकते हैं साइन एन पाई, क्या लिख सकते हैं साइन एन पाई, तो साइन अल्फा इज इक्वल टू साइन एन पाई, तो यहां से अल्फा की वैल्यू आ जाएगी प्लस माइनस एन पाई, और अल्फा क्या होता है डेल अपॉन टू, तो ये वैल्यू आ गई डेल अपॉन टू इज इक्वल टू प्लस माइनस एन पाई, और यहां से डेल की वैल्यू आ गई प्लस माइनस टू एन पाई, और डेल की वैल्यू आप जानते हो क्या होती है, टू पाई अपॉन लेमडा ई साइन थीटा, मैंने डेल में कन्वर्ट किया, आप चाहो तो अल्फा की सीधे वैल्यूज रखो तब भी आ जाएगा प्लस माइनस टू एन पाई, ठीक है। अब टू पाई से टू पाई दोनों तरफ कैंसिल हुआ, लेमडा इधर चला जाएगा, तो ई साइन थीटा ये किसके बराबर आ जाएगा, प्लस माइनस एन लेमडा। ये मिनिमा की कंडीशन आ गई, प्रिंसिपल मिनिमा की कंडीशन आ गई है, ई साइन थीटा इज इक्वल टू प्लस माइनस एन लेमडा, ठीक है। तो यदि मैं इसमें कहता हूं कि एन की वैल्यू वन है, एन की वैल्यू क्या है वन है, यदि एन की वैल्यू वन है, इफ एन इज इक्वल टू वन, एन इज इक्वल टू वन, तो एन इज इक्वल टू वन है तो कंडीशन क्या हो जाएगी, ई साइन थीटा हो जाएगा प्लस माइनस लेमडा के, है या नहीं। और ये जो कंडीशन आई बेटा, ई साइन थीटा इज इक्वल टू प्लस माइनस लेमडा, ये कंडीशन आई कौन से मिनिमा के लिए, फर्स्ट सेकेंडरी मिनिमा के लिए, ठीक है। ये फर्स्ट सेकेंडरी मिनिमा के लिए कंडीशन आई, ठीक है, फर्स्ट सेकेंडरी मिनिमा के लिए कंडीशन आई। और एन इज इक्वल टू टू करोगे, एन इज इक्वल टू टू करोगे, ठीक है, एन इज इक्वल टू टू करोगे तो कंडीशन आएगी ई साइन थीटा इज इक्वल टू प्लस माइनस टू लेमडा, और ये कंडीशन किसकी आ जाएगी, सेकेंडरी मिनिमा, ठीक है। इस तरीके से हमें कंडीशंस मिल जाएंगी एन इज इक्वल टू वन के लिए और एन इज इक्वल टू टू के लिए। ऐसे ही एन इज इक्वल टू थ्री के लिए निकाल सकते हैं, एन इज इक्वल टू फोर के लिए निकाल सकते हैं। तो पहले मिनिमा के लिए निकालनी है तो एन इज इक्वल टू वन रख दीजिए, दूसरे मिनिमा के लिए कंडीशन निकालनी है तो एन इज इक्वल टू टू रख दीजिए, तीसरे मिनिमा के लिए निकालनी है तो एन इज इक्वल टू थ्री रख दीजिए, और इंटेंसिटी कितनी आती है जीरो, कंडीशन भी हमने निकाल ली और इंटेंसिटी भी हमने यहाँ पर कैलकुलेट कर ली। अब केस थर्ड की बात करेंगे, केस थर्ड बात करेंगे फॉर सेकेंडरी मैक्सिमाज। देखो हमने सेंट्रल मैक्सिमा की बात कर ली, प्रिंसिपल मिनिमाज की बात कर ली, इसके अलावा सेकेंडरी मिनिमाज की बात हो गई, अब सेकेंडरी मैक्सिमाज बच गए, फॉर सेकेंडरी मैक्सिमा, ठीक है। सेकेंडरी मैक्सिमा के लिए इंटेंसिटी का वैल्यू मैक्सिमम होना चाहिए, क्या होना चाहिए, इंटेंसिटी मैक्सिमम होना चाहिए। सो फॉर मैक्सिमम वैल्यू ऑफ इंटेंसिटी की मैक्सिमम वैल्यू के लिए क्या होना चाहिए, आप मैक्सिमम मिनिमा की कंडीशन से जानते होंगे
कि फर्स्ट ऑर्डर का डेरिवेटिव जीरो होना चाहिए, चाहे आप किसी वैल्यू को मैक्सिमम प्रूव करें या मिनिमम प्रूव करें, फर्स्ट ऑर्डर का डेरिवेटिव जीरो आता है, ठीक है, और सेकंड ऑर्डर का डेरिवेटिव यदि नेगेटिव आता है तो मैक्सिमा, सेकंड ऑर्डर का डेरिवेटिव यदि पॉजिटिव आता है तो मिनिमा होता है, ये आप जानते होंगे। तो हमें केवल फर्स्ट ऑर्डर के डेरिवेटिव से काम है, सेकंड ऑर्डर से कोई मतलब नहीं है। तो आप ध्यान रखिए, जैसे यदि आपके पास बायो है तब भी कोई टेंशन लेने की बात नहीं है। सेकेंडरी मैक्सिमाज के लिए मैक्सिमम वैल्यू ऑफ इंटेंसिटी DI अपॉन DA, ये जीरो हो जाएगा, ठीक है। फर्स्ट ऑर्डर का डिफरेंशिएशन हम इसे कहते हैं आई का एल्फा के रेस्पेक्ट में, क्योंकि आई एल्फा पर डिपेंड कर रहा है, क्योंकि आई का फॉर्मूला आप जानते हो, आई इज इक्वल टू क्या है, आई जीरो साइन एल्फा अपॉन एल्फा होल स्क्वायर, यानी आई एल्फा पर डिपेंड करता है। तो आई का एल्फा के रेस्पेक्ट में फर्स्ट ऑर्डर का डिफरेंशिएशन जीरो होगा, तो मैक्सिमा की कंडीशन आ जाएगी। बायो वाले या एग्जाम में आप इसके बाद में सीधे कंडीशन लिख सकते हैं, लेकिन मैं आपको कंडीशन निकाल के बताऊंगा कैसे आई। आप देखिए, डी अपॉन डी एल्फा, आई की वैल्यू रखो आई जीरो साइन स्क्वायर एल्फा अपॉन एल्फा स्क्वायर, ये लिखा जा सकता है भाई, साइन एल्फा अपॉन एल्फा स्क्वायर को ऐसे लिख सकते हैं। इसको और सॉल्व करें, आई जीरो को बाहर लेकर के जीरो में ले जाइए, या पहले आई जीरो को कॉमन ले लीजिए और डी अपॉन डी एल्फा, एल्फा स्क्वायर को ऊपर ले जाएंगे तो ये -2, और साइन स्क्वायर एल्फा, और ये अप्रॉक्सीमेट जीरो। अब आई जीरो तो जीरो में चला गया, तो ये जीरो में चला जाएगा, तो एल्फा की पावर -2 साइन स्क्वायर एल्फा, इसका डिफरेंशिएशन हम करें, तो इसका डिफरेंशिएशन करने के लिए यू इंटू वी वाला मेथड यूज कर लें, तो एल्फा रेज टू दी पावर -2 को एज इट इज, साइन स्क्वायर एल्फा का क्या हो जाएगा, 2 sin α cos α, ये हो जाएगा। फिर प्लस है ना, साइन स्क्वायर एल्फा को हम एज इट इज लेंगे, एल्फा रेज टू दी पावर -2 का करेंगे तो -2 आएगा, तो ये प्लस हो जाएगा 2, और एल्फा रेज टू दी पावर -3 होगा, ठीक है, 2 sin² एल्फा, एल्फा रेज टू दी पावर -3, -2, इसका डिफरेंशिएशन करोगे तो एन एक्स की पावर n-1 ऐसे आता है ना, तो -2 से ये भाई प्लस लेंगे तो ये माइनस हो जाना है, ये माइनस आएगा बेटा भाई, इसको कांस्टेंट रखा इसका कर दिया प्लस, इसको कांस्टेंट रखेंगे इसका करेंगे, तो इसका करेंगे तो माइनस आ जाएगा, ये प्लस नहीं रहेगा माइनस हो जाएगा, ठीक है, इज इक्वल टू जीरो। और क्या कॉमन आ रहा है, कॉमन ले लीजिए, जो कॉमन आ रहा है 2 कॉमन आ रहा है, एल्फा रेज टू द पावर -2 कॉमन आ रहा है, साइन एल्फा कॉमन आ रहा है, यहाँ बच गया कॉस एल्फा इसमें, और यहाँ बच जाएगा आपका माइनस साइन एल्फा, आपने कॉमन ले लिया, एल्फा रेज टू द पावर -2 कॉमन लिया तो एल्फा की पावर -1 साइन एल्फा, ये यहाँ पर बचा इज इक्वल टू जीरो। अब जो कॉमन लिया वो जीरो में चला गया, तो क्या आ जाएगा, कॉस एल्फा माइनस एल्फा रेज टू द पावर -1 साइन एल्फा, ये जीरो आ गया, और यहाँ से कॉस एल्फा इज इक्वल टू एल्फा रेज टू द पावर -1 साइन एल्फा, ये आ जाएगा, और यहाँ से आप लिख सकते हो कॉस एल्फा, इसको साइन एल्फा अपॉन एल्फा लिख सकते हैं, और यहाँ से एल्फा इज इक्वल टू साइन एल्फा अपॉन कॉस एल्फा, ये लिखा जा सकता है, तो यहाँ से आ गया एल्फा इज इक्वल टू टेन एल्फा, ये आ गया, ठीक है, या फिर इसको लिख सकते हैं टेन एल्फा इज इक्वल टू एल्फा, ये कंडीशन आ गई। अब एग्जाम में आपको ये करके नहीं दिखाना है, ये तो मैंने समझाने के लिए बताया आपको, आप सीधे सेकेंडरी मैक्सिमा की कंडीशन ये लिखने के बाद में सीधे आप ये लिख दीजिए कैसे आया, ये भी मैंने आपको बता दिया। अब देखिए, मैथमेटिक्स में ये जो इक्वेशन है ये वास्तव में दो इक्वेशंस का कॉम्बिनेशन है। कितने इक्वेशंस का कॉम्बिनेशन है, दो इक्वेशंस का कॉम्बिनेशन है। एक इक्वेशन तो हो गई y इज इक्वल टू एल्फा, और एक इक्वेशन हो गई y इज इक्वल टू टेन एल्फा, हो गई या नहीं। और y इज इक्वल टू एल्फा जो है एक स्ट्रेट लाइन इक्वेशन है। कैसे, देखिए स्ट्रेट लाइन की इक्वेशन आपने पढ़ी होगी, बता देता हूँ, स्ट्रेट लाइन की इक्वेशन ये होती है एम एक्स प्लस सी, सी को मैं 0 ले लेता हूँ इंटरसेप्ट को, तो एम एक्स, एम इज इक्वल टू 1 ले लेता हूँ तो वाई इज इक्वल टू एक्स, वाई इज इक्वल टू एक्स, तो ये किसकी है, स्ट्रेट लाइन की इक्वेशन है जिसका स्लोप 1 है, और स्लोप 1 होने का मतलब, एम का मतलब क्या होता है, टेन एल्फा,
और इज इक्वल टू 1, और 1 किसका वैल्यू होता है 10 में, 10 45 का, 10 अल्फा इज इक्वल टू 10 45, यानी अल्फा कितना आ गया 45 डिग्री, यानी एक ऐसी स्ट्रेट लाइन का इक्वेशन है जो कि 45 डिग्री पर इंक्लाइंड है। ठीक है, तो ये क्या है बेटा, स्ट्रेट लाइन, स्ट्रेट लाइन, ये वाई इज इक्वल टू एल्फा किसे रिप्रेजेंट करती है, स्ट्रेट लाइन ऑफ स्लोप 1, दैट इज इंक्लाइंड एट 45 डिग्री, ये ऐसी एक स्ट्रेट लाइन है। और ये y इज इक्वल टू टेन एल्फा क्या है, ये तो हम जानते ही है मैथमेटिक्स में, SM डॉट कर्व इस टाइप के होते हैं, जानते हो आप, इस टाइप के कर्व को SM डॉट कर्व कहते हैं। और ये जो स्ट्रेट लाइन है, स्ट्रेट लाइन है वो, यदि ये मैं y एक्सिस लूं, ये x एक्सिस लूं, तो ये वाली जो स्ट्रेट लाइन है ये 45 डिग्री पर इंक्लाइंड है। ठीक है, 45 डिग्री पर, तो ये वाली इक्वेशन जो है y इज इक्वल टू एल्फा हो गई, ये क्या हो गई, y इज इक्वल टू टेन एल्फा। अब इन दोनों को एक ही ग्राफ पेपर पर हम ड्रॉ कर लें तो हमें एल्फा की वैल्यूज मिल जाएंगी। इन दोनों को एक ही ग्राफ पेपर पर ड्रॉ कर लें तो जहां ये दोनों इंटरसेक्ट करेंगे वहां पर हमें एल्फा की वो वैल्यूज मिलेंगी, जिन वैल्यूज के लिए, एल्फा की जिन वैल्यूज के लिए हमें क्या मिलेगा, मैक्सिमा मिलेगा। तो ड्रॉ कर लेते हैं, तो ड्रॉ यदि करें, इधर एक एक्सिस ऐसे बना लेता हूं, हॉरिजॉन्टल एक्सिस बना लिया, और ये सेंटर में मैंने वर्टिकल एक्सिस बना लिया, और ये इंटरसेक्ट। ठीक है, ये y डैश कह देता हूं, ये y कह देता हूं, ये x कह देता हूं, ये x डैश कह देता हूं। ठीक है, अब इधर 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 बना लीजिए, इधर भी 7 बना लीजिए, याद रखेंगे कितने बनाए हैं तो इजीली ड्रॉ कर पाएंगे आप ग्राफ को। ये मैं एक ग्राफ पेपर बना दिया, एक रफ, 1, 2, 3, 4, 5, ये 6 और ये 7, इक्वल वेट्स के बनाने हैं। ठीक है, तो अब यहां पर जो y इज इक्वल टू एल्फा है उसको रिप्रेजेंट कर दें, तो y इज इक्वल टू एल्फा, तो देखो इस तरीके से ये वाली लाइन हो गई, ये y इज इक्वल टू एल्फा हो गई, y इज इक्वल टू एल्फा हो गई, यानी ये एंगल 45 डिग्री और ये एंगल भी 45 डिग्री। ठीक है जी, ये y इज इक्वल टू एल्फा हो गई, और y इज इक्वल टू टेन एल्फा में पहला y इज इक्वल टू टेन एल्फा ये हो गया, दूसरा y इज इक्वल टू टेन एल्फा ये हो गया, तीसरा y इज इक्वल टू टेन एल्फा ये हो गया, इस तरीके से। तो यहां पर जो ये अल्फा की वैल्यू आपको मिली, ये जीरो है, ठीक है, ये जीरो है, ये पाई वाई टू मान लेता हूं, ये पाई, ये कितना आ गया 3π/2, ये फिर इसमें आप π/2 ऐड करो तो 2π हो जाएगा, फिर π/2 ऐड करो तो 5π/2, ये सेकंड वैल्यू आई जहां पर दोनों इंटरसेक्ट कर रहे हैं, यहां इंटरसेक्ट किए दोनों ग्राफ। ठीक है, ये जीरो है, जीरो पर इंटरसेक्ट कर रहे हैं, और ऐसे ही इधर बनाना चाहो तो आप इधर भी बना सकते हो, इस तरीके से ये वैल्यू वही आएगी, यदि ये पाई जीरो है, ये पाई बाई टू, ये पाई, ये 3π/2, ये 2π, ये 5π/2, इस तरीके से आएगा। तो अल्फा की किन किन वैल्यूज के लिए दोनों ग्राफ इंटरसेक्ट कर रहे हैं बेटा, एक तो जीरो पर इंटरसेक्ट हो रहा है, और एक 3π/2 पर, एक 5π/2 पर, ऐसे ही 7π/2 पर भी मिलेगा। कहां पर मिलेगा, इसको यदि आप आगे बढ़ाओगे तो इस तरीके से, ये देखिए, ये 7π/2 पर भी मिलेगा। कहां पर मिलेगा, ये हो गया आपका π/2 और ऐड करेंगे तो 3π, और फिर π/2 ऐड करेंगे तो 7π/2 पर भी ये मिलेगा। तो अल्फा की कौन कौन सी वैल्यूज, अल्फा के जीरो पर, 3π/2 पर,
पाई बाई टू पर, 7 पाई बाई टू पर, अगला कौन आएगा 9 पाई बाई टू। इन सभी वैल्यूज के लिए आपको क्या मिलेंगे, सेकेंडरी मैक्सिमाज मिलेंगे, सेकेंडरी मैक्सिमाज। ठीक है, ये फर्स्ट सेकेंडरी मैक्सिम, ये तो अल्फा इज इक्वल टू जीरो तो सेंट्रल हो गया, क्या हो गया सेंट्रल, और प्रिंसिपल मैक्सिमा हो गया। ये पाई बाई टू हो गया फर्स्ट सेकेंडरी मैक्सिमा, 5 पाई बाई टू हो गया सेकेंड सेकेंडरी मैक्सिमा, ये 7 पाई बाई टू हो गया थर्ड सेकेंडरी मैक्सिमा, 9 पाई बाई टू हो गया फोर्थ सेकेंडरी मैक्सिमा। इस तरीके से ये मैक्सिमाज आपको मिलेंगे। ठीक है, तो फर्स्ट सेकेंडरी सेंट्रल के लिए तो आपको निकालने की जरूरत है ही नहीं, अल्फा की वैल्यू जीरो है, अल्फा टेंस टू जीरो। सेंट्रल के लिए तो हमने आई की वैल्यू आई जीरो निकाली है, तो सेकेंडरी मैक्सिमाज की बात हो रही है, ये तो सेंट्रल है फॉर फर्स्ट सेकेंडरी मैक्सिमा, फॉर फर्स्ट सेकेंडरी मैक्सिमा। फर्स्ट सेकेंडरी मैक्सिमा कहाँ मिल रहा है, अल्फा की वैल्यू 3π/2 पर, तो 3π/2 रखिए, तो आई इज इक्वल टू आई जीरो साइन अल्फा अपॉन अल्फा होल स्क्वायर, यही तो है। तो यहां पर रखें आई जीरो साइन 3π/2 अपॉन 3π/2 होल स्क्वायर। सॉल्व करोगे आई इज इक्वल टू आई जीरो, ये साइन 3π/2 तो 1 होगा, और इसका होल स्क्वायर तो 4 ऊपर आएगा अपॉन 9π² इतना आएगा। और जब इसमें पाई की वैल्यू रखोगे बेटा तो आई जीरो अपॉन 22 आ जाएगा, पाई की वैल्यू रख करके इसको सॉल्व करोगे तो इतना आ जाएगा। ठीक है, सिमिलरली फॉर सेकेंड सेकेंडरी मैक्सिमा, सेकेंड सेकेंडरी मैक्सिमा की बात करूं, सेकेंड सेकेंडरी मैक्सिमा कहाँ मिलेगा 5π/2 पर, और 5π/2 पर इंटेंसिटी क्या होगी, आई जीरो साइन ऑफ 5π/2 अपॉन 5π/2 होल स्क्वेयर। तो साइन ऑफ 5π/2 अगेन 1 हो जाएगा, तो आई बराबर ये 2 ऊपर जाएगा और स्क्वायर होकर के 4i0 अपॉन 25π² ये आएगा। ऊपर वाला तो 1 हो गया, इसका होल स्क्वायर किया तो ये आ जाएगा, और इसका मतलब इसमें जब पाई की वैल्यू रखोगे तो लगभग इतना आ जाएगा। ठीक है, थर्ड के लिए निकालोगे, थर्ड सेकेंडरी मैक्सिमा, थर्ड सेकेंडरी मैक्सिमा किस पर मिल रहा है, अल्फा की वैल्यू 7π/2 के लिए, इस पर थर्ड सेकेंडरी मैक्सिमा मिल रहा है, तो आई की वैल्यू कितनी हो गई, आई जीरो साइन 7π/2 अपॉन 7π/2 होल स्क्वेयर, और ये आ जाएगा आपका आई 4i0, ये साइन ऑफ 7π/2 तो 1 हो गया, और इसका होल स्क्वायर करोगे तो 49π², और जब इसमें पाई की वैल्यू रखोगे तो आई की वैल्यू लगभग आ जाएगी आई 0/121। इस तरीके से आप 9π/2 रखोगे तो फोर्थ की कंडीशन आ जाएगी, 11π/2 रखोगे फिफ्थ की कंडीशन आ जाएगी। इसी तरीके से हम किसी भी नंबर के सेकेंडरी मैक्सिमा की इंटेंसिटी कैलकुलेट कर सकते हैं। तो अब यहां से अब आपको कई बार प्रश्न आ जाता है, देखिए कई बार क्या प्रश्न आ जाएगा, प्रूव दैट द रेशियो ऑफ द इंटेंसिटी ऑफ सेंट्रल एंड सेकेंडरी मैक्सिमाज एच। तो जो भी हमने किया है तो रेशो जो निकला, देयरफॉर रेशो ऑफ इंटेंसिटीज, रेशो ऑफ इंटेंसिटीज फॉर सेंट्रल जिसको आप प्रिंसिपल कह रहे हो, सेंट्रल एंड सेकेंडरी मैक्सिमाज, सेकेंडरी मैक्सिमा क्या होगा, विल बी सेंट्रल की क्या है, सेंट्रल मैक्सिमा की आई जीरो, और उसके बाद में फर्स्ट सेकेंडरी मैक्सिमा की कितनी है 9π² इतनी है, सेकेंड की 4i0 25π², ये है ना, थर्ड की, थर्ड सेकेंडरी मैक्सिमा की इतनी है 100। इसको आप ऐसे भी तो लिख सकते हो, आई जीरो कैंसिल कर दो सब में आई जीरो, 1:4 अपॉन 9π² 4:25π²
रेशो 4/49 पाई स्क्वायर, आई जीरो कैंसिल कर दिया, या फिर ऐसे भी तो लिख सकते हो आई जीरो को कैंसिल ना करें और पाई की वैल्यू रखें, तो I0/22, I0/61, I0/121 ऐसे लिख सकते हैं। अब इसमें आई जीरो कैंसिल कर दें तो इस तरीके से भी लिख सकते हो आप। तो किसी भी तरीके से आपको क्वेश्चन पूछा जा सकता है, तो आपको ये ध्यान होना चाहिए रेशियो ऑफ इंटेंसिटीज निकालना। तो आज के इस लेक्चर में मैंने आपको बताया फ्राउनहोफर डिफ्रैक्शन एट ए सिंगल स्लिट के कारण किसी पॉइंट पर रिजल्टेंट इंटेंसिटी I=I0 sin α/α² ये निकालना बताया, और उसके बाद में डिफरेंट केसेज हमने डिस्कस किए सेंट्रल मैक्सिमा के लिए, देन प्रिंसिपल मिनिमा के लिए, और उसके बाद में सेकेंडरी मैक्सिमाज के लिए। ग्राफ्स की बात की, डिफ्रैक्शन पैटर्न कैसा होता है ये हमने बात की, और इंटेंसिटीज का रेशो हमने कैलकुलेट किया। उम्मीद है ये आपको समझ में आया होगा। वीडियो को दोबारा से देखिए, बार बार देखिए, और कहीं कोई कन्फ्यूजन है तो पूछिएगा। इससे अगले लेक्चर में हम लास्ट डिस्कशन करेंगे इस चैप्टर का, निकालेंगे विड्थ ऑफ सेंट्रल और प्रिंसिपल मैक्सिमा, और इसके अलावा कुछ न्यूमेरिकल प्रॉब्लम्स की भी बात करेंगे। पोलराइजेशन इस साल के कोरोना पेंडेमिक सिलेबस में जो रिवीजन हुआ है उसके कारण पोलराइजेशन को जो है रिमूव कर दिया गया है, इसलिए उसे हम डिस्कस नहीं करेंगे। तो एक और लेक्चर इस चैप्टर के ऊपर बनाएंगे। थैंक यू वेरी मच।